ये सबसे ज़्यादा मुश्किल इसको निकालने में हो रहा है, तो इसे निकालना है और हम आपको दिखाएंगे ठीक करेंगे कैसे चेंज होता है और क्या होता है। थोड़ा सा टफ है। हम कब बोले हैं ये खोलना पड़ेगा ना। देखिए खोला ना कितना आसानी से निकल जाता है। लगता है बहुत ठीक होगी बिना कुछ लगे ना। चलिए कुछ लगे पंचर हुआ। पैर में ब्रेक है। कमरवा पे देगा